आज इस बंटा की कटिंग, इस बॉक्सर की कटिंग और इस लंबू की कटिंग अपनी अपनी गर्लफ्रेंड करने वाली हैं। जहां सबसे पहले इस लंबू की गर्लफ्रेंड लंबू को लेकर एक कमरे में जाती है और कुछ देर बाद उसे बाहर लेकर आती है, जिसकी कटिंग देखकर सभी लोग बहुत हंसते हैं। अब इस बॉक्सर की बारी आती है, जहां बॉक्सर की भी गर्लफ्रेंड उसे भी उसी कमरे में लेकर जाती है और कुछ देर बाद बॉक्सर की भी कटिंग देखकर सभी लोग इस पर भी बहुत हंसते हैं। अब इस बंटा की बारी होती है, जहाँ बंटा की मोटी गर्लफ्रेंड भी बंटा को लेकर उसी कमरे में जाती है, जहाँ बंटा की गर्लफ्रेंड तो बंटा की गजब ही कटिंग कर देती है, जिसे जानने से पहले अगर आपको भी अपनी माँ के हाथों से बना खाना अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और कमेंट में अपने बेस्ट फ्रेंड का नाम भी लिख दीजिएगा। तो जब पहले इस लंबू का मजाक बनता है और फिर इस बॉक्सर का भी मजाक बनता है, तो जब बंटा की कटिंग होती है तो सभी लोग बंटा का भी मजाक बनाते